दोस्तों, शेकर हेल्थ हाजिर खिदमत है एक और नई वीडियो के साथ, एक और नई हेल्थ टिप्स के साथ। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके जिस्म के अंदर जो बलगम वगैरह होती है उसका ख़ात्मा आप किस तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों, इसका तल्लक हमारे दिमाग और असाब के साथ होता है और आप इस चीज़ से भी बखूबी वाकिफ़ हैं कि हमारा दिमाग और असाब जो कि पानी से तैयार किया गया है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे दिमाग और असाब को पानी से बनाया। दोस्तों, जब भी हमें बहुत ज़्यादा सर्दी वगैरह लगती है तो ये पानी की ज़्यादती की वजह से या जिस्म में पानी का ज़्यादा होने की वजह से मुमकिन होती है। तो दोस्तों, इसी वजह से वो लोग जो बहुत ज़्यादा सिगरेट नोशी का इस्तेमाल करते हैं, वो लोग जो बहुत ज़्यादा चावल इस्तेमाल करते हैं और वो लोग जो इसी तरह की ज़्यादा चीज़ें जिनमें पानी की कसरत होती है उनका इस्तेमाल करते हैं, तो उस सूरत में उनके जिस्म के अंदर बहुत ज़्यादा बलगम वगैरह बनना शुरू हो जाती है। दोस्तों, आपको फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको एक ऐसा नुस्खा, एक ऐसा फार्मूला बताने वाला हूँ इस वीडियो में जिसकी मदद से आप अपने जिस्म के अंदर बलगम का ख़ात्मा मुकम्मल तौर पर कर सकते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि आपको इसके बारे में मुकम्मल इंफॉर्मेशन और मुकम्मल जानकारी हासिल हो सके। दोस्तों, आप इस चीज़ से बखूबी वाकिफ़ हैं कि इंसानी जिस्म के अंदर बलगम जो कि सर्दियों में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि उसकी वजह ही यही होती है, जिस तरह मैंने आपको बताया कि हमारे दिमाग और असाब जो कि पानी से तख्लीक किए गए हैं। दोस्तों, इसके लिए नुस्खा आप तहरीर कर लें, जिसमें आपने सबसे पहले ज़ूफ़ा आधा पाव, बनक्शा 2 तोला, मलट्ठी 2 तोला, मल्तास 5 तोला और सौंफ 2 तोला लेने हैं। इसको आपने 1 या 2 दिन धूप में खुश्क कर लेना है। फिर सारी चीज़ों को साफ़ करके आपने पीस कर सफ़ूफ की सूरत में तैयार कर लेना है, यानी इन 5-6 चीज़ों को पीस लेना है। फिर आपने इनको इस्तेमाल करने का तरीका जो मैं आपको बताने लगा हूँ वो ज़रा आपने गौर से सुनना है। सुबह और शाम के वक्त आपने इनको इस्तेमाल करना है। सुबह खाना खाने के तकरीबन 1 घंटा बाद इस्तेमाल करना है और फिर रात का जब आपने खाना खाना है तो उसके भी तकरीबन 1 घंटा बाद आपने ये आधा चम्मच सफ़ूफ जो है वो पानी के साथ इस्तेमाल करना है। और आपने इसके साथ साथ कोशिश ये करनी है, बहुत ज़्यादा सिगरेट नोशी, बहुत ज़्यादा चावलों का इस्तेमाल आपने नहीं करना है। आप ये देखेंगे कि ये बहुत ही ज़बरदस्त और जादुई नुस्खा है जिसकी मदद से आपके जिस्म के अंदर बलगम का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो जाएगा।
تو دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے ہوئے بیل کے بٹن کو لازمی پریس کیجئے